कहाँ से आप? बस्ती से। बस्ती से। तो बस्ती से बिहार में हुई? नहीं सर, गोरखपुर से पहले। गोरखपुर लेट गोरखपुर। तो अपनी प्रॉब्लम बताओ। ये मेरा सर करीब 1.5-2 साल से L5 प्रॉब्लम थी, पहले लेफ्ट में था। L4 5S1। अभी राइट में, मतलब यहाँ से। पहले इसमें हुआ, हाँ, पहले इसमें फिर अब इसमें होगा। इसमें उखड़ इसकी रहा है। कंडीशन ज़्यादा खराब होगी। अभी हाँ, 1.5 महीने से करीब। इसकी इसमें इसमें चल के दिखाना, कैसे चल पा रहे हैं? चलने में ही दिक्कत है, जब लेटते हैं उठ नहीं पाते। लेट का उठ नहीं पाते। हाँ, बैठ गया दिक्कत है, खड़ा हूँ तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, चलते और रहो। बैठ के उठा नहीं जाता। बैठ के लेट। लेट नहीं जाता। ठीक हो जाए, ठीक हो जाए, कोई डर नहीं है। क्या कह रहे हैं? जिससे जो घुटना है, ज़्यादा चलते हैं जब, थोड़ा कट है। दर्द भी आता है ना? दर्द तो नहीं होता, कट कट बन भी नहीं आती? हल्का दर्द। हल्का दर्द। सर मेरे मिसेज को बहुत प्रॉब्लम है एक कमर पे। पड़ोसी तो यही कह रहे हैं, पहले तू ठीक हो गया जाए, बाद में नहीं, जाऊंगा। थोड़ा सा बच्चों का मेरा पैर थोड़ी खर्च हो रहा था ना। पहले तुम्हारा तुम्हारा खर्च हो रहा था। कैंसर से कम कराया तुम्हारा। बहुत राहत है। फिर कितना बड़ा टेंशन है, चले जाते कैसे कर खाली लेते यहाँ किसी का? यहाँ पढ़ना यही थोड़ा लग रहा अभी छुट्टी हो जाएगा। अब ये कहीं तो रुकेगा ना जब। अरे अब तो मुस्कुराहट आ गई तुम्हारे चेहरे पर है? अब इतना झुक पा रहे हैं, ठीक है? कल तो मैं पूरा झुका दूंगा, हाथ जमीन से छुड़ा देंगे। क्या हाथ छुड़ाना है, उंगली छुड़ा देंगे। कल कर ठीक है? अब किसी चीज के मना नहीं करेंगे आपको वजन उठाने की। हो सकता है मैं कल ही वजन उठा दूंगा। है। बस्ती जिला। बस्ती जिले। तो ये बताइए, आप जाड़ के मारे ट्रीटमेंट बिना लिए जा रहे हैं? ये इन्होंने बताया, हसमुल अगले ने इनका चेहरा दिखाया जरा, हमारे हसमुल का है। नहीं इन्होंने रोका है तुम्हें? नहीं रोका है। इन्होंने रोका है। और भेज कौन रहा तुम्हें जड़ की वजह से? नहीं, क्या बोल रहे थे बोला गर्दन खींच लेंगे, दर्द। गर्दन खींचने से गर्दन उठा के ले जाएंगे हाँ, दर्द तो थोड़ा होता है। है? तो बीमारी जो डिस्क चुपकी रहेंगी तो अपनी जगह से छूटेंगी नहीं। जो डिस्क चुपके तुम्हें इतना परेशान कर रही है डिस्कें, तो डिस्कें नहीं छुटाएंगे आपकी। ऐसे एहसास नहीं होगा कि हाँ मेरी डिस्कें छूटी हैं, ये एहसास हुआ था तुम्हें? तो जितना तुम्हें डराते हैं, इतना कोई डरे? इतना डर का इलाज है ना ऐसे भाई? जैसे आप खड़े हुए, तुम्हें चल के दिखाया, बिठल के दिखाया, या नीचे बैठ रहे हैं, कोई कोई ट्रीटमेंट देने का कोई इलाज आया? दर्द आया बाद में? नहीं। आराम ही तो लगा आपको। तो जैसे आप डर के जा रहे थे कि मैं ट्रीटमेंट नहीं ले रहा, जैसे आप डर के कब नहीं लेना मुझे ट्रीटमेंट, तो उन्हें क्या कहेंगे आप? जैसे आप डर रहे थे, दूसरों के लिए क्या कहेंगे? मैंने बहुत अच्छा ट्रीटमेंट आई, और जो डॉक्टर साहब बोलते हैं उस हिसाब से कोई डरने की जरूरत नहीं। हाँ, जैसे मैं अगर हो सकता है कि आप डर की वजह से चले जाते, देखिए हमको डिफरेंस नहीं होता, हमको फर्क नहीं पड़ता, आपकी जिंदगी खराब होती है। और आपने प्रॉब्लम दिखाई दी है कि ऐसे ऐसे प्रॉब्लम, मुझे इतनी प्रॉब्लम है, मैं उठ पा रहा, ना बैठ पा रहा, ना लेट पा रहा। अब उठ बैठ के लेट के देख लो, लेट हो तो बैठो। हाँ, ये बता, पहले ये एक चीज बता, ये दिमाग तो हल्का होगा, शरीर हल्का हुआ है, और पैरों में हल्का। अभी देखिए पैर ही सीटिंग है, तो स्कूल में हम लोग बिल्कुल एक सीटिंग में हम बिल्कुल तो ऐसा है नहीं कि क्लियर कर दें। तो आप भी समझ सकते हैं, कोई हमारे पास जादू या जादू की पुड़िया या कोई ऐसा इंजेक्शन तो है ना कि वो लगा दिया आप बिल्कुल दौड़ने लगे, बहुत राहत। जैसा आप जिंदगी भर ठीक हो गए। मतलब हमने कोई तुम्हें इंजेक्शन दिया नहीं है, कोई टैबलेट दी नहीं है, कोई मतलब दवा दी नहीं है, कोई तुम्हारी चीड़ फाड़ की नहीं है। तो ये तो ओरिजिनल इलाज है, ये एक्सरसाइज की है आपकी, है ना? उससे आपको ऐसा अब ऐसा लगा कि अब मैं ठीक हो जाऊंगा, अब मुझे कोई परेशानी वो नहीं है ना? अब आप माइंड अब बहुत दुष्ट होगा अच्छा आपका। लगा। मैंने कहा मैंने तुम्हारे वोल्टेज बढ़ा के ठीक हो जाओगे, वोल्टेज बढ़ते ही ठीक हो जाते। नहीं, बहुत बढ़िया है वो। ये हंसते रहते हैं हमारे। आप भी देखिए, हमारे इलाज के बाद में आप वजन उठाना, दौड़ना, भागना, कूदना, एक्सरसाइज करना, जिम करना, जो मर्जी चाहो करना, कोई रोक टोक नहीं करेंगे हम, किसी भी चीज की रोक टोक नहीं करेंगे। हम ऐसी बॉडी बना देते हैं जैसे तुम्हारी मतलब इस बीमारी से पहले थी, जैसे 2 साल या 3 साल पहले थी। तो आप टेंशन फ्री अपनी जिंदगी जिए, कोई परेशानी हो हमें
देखिए हमारे पास गठिया का इलाज है, सर्वाइकल का इलाज है, माइग्रेन का इलाज है, थायराइड का इलाज है, चक्कर का इलाज है, उल्टी का इलाज है, उल्टी जैसे आती है जो उससे आती है सर्वाइकल से। और या आपके ये साइड का तुम्हें होगा बहुत जबरदस्त सवाल है, पहले एक पैर में होगा फिर दूसरे में होगा। इसका हमारे पास इलाज है, क्योंकि आपको खूब मालूम है L4-5S1 तभी इसका इलाज है। घुटनों का इलाज है, घुटनों में दर्द तो है नहीं तुम्हारे? कट कट करता था। वो तो कट में कर दूंगा, अभी मैं चेक भी लगी तो वो मैं खत्म कर दूंगा। जी और आपके क्या नाम है, जैसे वेरिकोस वेन्स हो जाता है, जो नसें नीली पीली पड़ जाती हैं, वो हमारे पास इलाज है। किसी को 1-2 बार अटैक आएगा फिर नहीं आएगा। मेरा इलाज वाला खड़ा हो जाए, उस डॉक्टरों को टाइम दे रहे हैं, 3 साल से डॉक्टर को टाइम दे रहे हैं, 1 साल से दे रहे हैं, थोड़ा सा टाइम हम भी मांग लेते हैं कि भाई थोड़ा सा टाइम दो। हम ये नहीं मांग रहे कि तुम महीनों दे दो हमें, भाई हमें 2-4 सीटिंग तो दोगे नहीं दोगे? नहीं भाई 2-4-5 सीटिंग दोगे नहीं दोगे कम से कम? जी हम तो ये तो नहीं कह रहे, हमें तो 2-4-5 दिन दे दो, मत दो लंबा समय, हम ठीक करेंगे आपको। ठीक, थैंक यू।